तो हेलो गाइज, वेरी गुड मॉर्निंग। तो जैसे कि आप सब देख सकते हैं कि गांव में सुबह सुबह जो जिम में नहीं जाते लोग, हम सब यही करते हैं। ये देखिए, यही मेहनत और हार्ड वर्क है, इससे गांव में फिट और फाइन रहते हैं। ये देखिए, ये सुबह सुबह 6 से 7 बजे का टाइम है। ये देखिए, बिल्कुल यही मेहनत है गांव में, जिससे आपको हाँ जी। तुम बोलो, तुम मुझे लगा फावड़ा लगाने के इच्छुक हो। हैं? हैं?